मेरे तोते इनमें दो जोड़े इनमें इन्हें दी ब्रीड दी मौसम को। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? उम्मीद करना कि सारे प्यार ठीक हो। सो दोस्तों, मैं हाँ मोहम्मद शायद तुसा दे देते हो मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मैं तो आपको अपना फार्म दिखाना, आज मैं तो आपको अपने पैरेट दिखाना मैंने क्या क्या रखा हुआ है। आज तो मुझको मैं अपने मुर्गियाँ भी दिखाना। देखो ये मेरे यहीं टाइम दाना चुग दिया पेन प्योर असील अगू तो मैं अपना डॉग दिखाना, यानी कुत्ता। ये मेरा कुत्ता है वे। ये मेरे मुर्गियाँ में है। मेरे तोते इनमें दो जोड़े इनमें इन्हें दी ब्रीड दी मौसम को हाली दे रहे। पिछले साल इन्हें जो है ना एक दफ़ा ब्रीड की थी। इस साल उम्मीद काफ़ी है कि दो दफ़ा ब्रीड करे सन। एक जोड़ा ये है वे, बिया जोड़ा है मेरा तोते ना ये मादी मेरी बहुत पालतू है वे। बड़ी चिट्टी मादी है वे, चक जोर से पहन गया। मिठू मिठू बेबे, मिठू मिठू। दोस्तों, ये मेरे कुकड़ियां, ये तो मुर्गियां हैं, वो परुआ दें, वो भी कुकड़ियां दें मेरे। ये मेरे पैरेट हैं। पिछले साल इन्हें ब्रीड की थी।